ऑलराइट, सो हेलो गाइस, वेलकम बैक अगेन माय चैनल। तो आपको तो पता ही होगा हॉनिस्टा का न्यू अपडेट कब का ही आ चुका है। उस पर मैंने ऑलरेडी 2 वीडियो बना के दे दिया है। लेकिन गाइस आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हॉनिस्टा के अंदर क्वालिटी इंप्रूव कैसे करें। और अभी भी बहुत सारे लोगों के डीएम्स आ रहे हैं कि उसके अंदर राउंडेड स्टोरी, iOS फॉन्ट एंड iOS इमोजी बिल्कुल सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा था। उसके लिए भी मैं ट्रिक लेके आ चुका हूँ। और हाँ, 3-4 कुछ हिडन ट्रिक्स है वो भी मैं लेके आ चुका हूँ। तो प्लीज़ गाइस वीडियो में एंड तक बने रहना और बिल्कुल भी स्किप मत करना। और अगर हॉनिस्टा के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा iOS फॉन्ट करके, उस पर सिंपली टैप कर देना है लिंक पे। तो यहाँ पे आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे आ जाओगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे रियल हॉनिस्टा फॉन्ट बाय मिस्टर सेबी करके जिप फाइल होगा, उसको सिंपली डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उस पर टैप करके अपने फाइल मैनेजर के अंदर एक्सट्रैक्ट कर लेना है। अब जैसे ही एक्सट्रैक्ट करोगे सिंपली हॉनिस्टा एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब जैसे ही हॉनिस्टा एप्लीकेशन ओपन करोगे तो ऊपर एक सेटिंग का ऑप्शन आएगा, उस पर सिंपली आप लोगों को टैप कर लेना है। तो सिंपली सेटिंग में जाने के बाद थीम एंड यूआई पे चले जाना है। थीम एंड यूआई पे जाने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो रहा होगा इमोजी टाइप, उस पर सिंपली टैप कर लेना है। अब जैसे ही टैप करोगे फ्रॉम लोकल स्टोरेज, उस पर सिंपली टैप कर लेना है। और जो भी मैंने फाइल दिया उसको सिंपली यहाँ पे ऐड कर लेना है। अब यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हो, फाइल मैनेजर के अंदर जाके आप लोगों को थोड़ा ढूंढ लेना है अपना फाइल। तो सिंपली जैसे ही फाइल मैनेजर के अंदर जाओगे रियल हॉनिस्टा करके एक फाइल होगा, उस पर सिंपली टैप करना है। और उसके अंदर आप लोगों को दिख रहा होगा iOS 16.4 इमोजी टाइप, उस पर सिंपली टैप करके यहाँ से फाइल को ऐड कर लेना है। अब यहाँ पे तो ऐड हो गया, ओके कर लेना है। उसके बाद नीचे एफ फॉन्ट होगा, उस पर भी सिंपली टैप करना है। अब एप्लीकेशन का जो फॉन्ट है बिल्कुल आईफोन की तरह, उसको भी हमको करना है। तो वो भी बोल्ड फॉन्ट हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो जिस तरीके से अभी आपने iOS इमोजी ऐड किया, कुछ इसी तरह आप लोग iOS फॉन्ट भी ऐड कर लेना। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा बोल्ड फॉन्ट एफ फॉन्ट करके, तो उस पर सिंपली टैप करना है और ये फॉन्ट को भी यहाँ से ऐड कर लेना है। सिंपली फॉन्ट को जैसे ही ऐड करोगे उसके बाद ओके कर लेना है। उसके बाद नीचे आएगा स्टोरी फॉन्ट, तो यहाँ पे ऐड स्टोरी फॉन्ट पे टैप करना है। स्टोरी फॉन्ट पे जैसे ही टैप करोगे फ्रॉम लोकल स्टोरेज, जैसे कि अभी हमने किया वैसे ही यहाँ पे आपको एक और फाइल दिखाई दे रहा होगा 7 फॉन्ट करके। तो यहाँ पे iOS के सभी फॉन्ट अवेलेबल है। ओरिजिनल फॉन्ट बिल्कुल सही तरीके से वर्क करेंगे तो सभी फॉन्ट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो मेरे अंदर सभी फॉन्ट सिलेक्ट नहीं हो रहा, मैं 1 बाय 1 सभी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे 1 बाय 1 हमने सभी फॉन्ट ऐड कर लिए हैं। यहाँ पे आप लोग नीचे देख सकते हो सभी फॉन्ट बिल्कुल सही तरीके से ऐड हो चुके हैं। अब यहाँ पे आप लोगों को स्टोरी फॉन्ट बैकग्राउंड ऑप्शन शो रहा होगा, उस पर सिंपली टैप करना है। अब यहाँ पे आप लोग फॉन्ट का जो भी बैकग्राउंड रखना चाहते हो रख सकते हो। मुझे पर्सनली ये मेमे वाला बैकग्राउंड अच्छा लगता है तो मैं वही रख दे रहा हूँ। और यहाँ पे सिंपली आपको रिस्टार्ट टैप कर देना है। अब जैसे ही रिस्टार्ट टैप होगा कोई भी रील को अपनी स्टोरी में ऐड कर लेना है। और हाँ गाइस, राउंड एज अभी भी नहीं हो रहा है, उसके लिए आपको PNG फाइल ही यूज़ करना पड़ेगा, जो कि उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पे कोई भी रील को ऐड कर लेना है। ऊपर से स्टिकर वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एप्लीकेशन के अंदर बोल्ड फॉन्ट ऐड हो चुके हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितना कूल लग रहा है, बिल्कुल आईफोन की तरह बोल्ड फॉन्ट यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। अभी बात करेंगे iOS फॉन्ट एंड iOS इमोजी के बारे में। तो ये कुछ फाइल मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो यहाँ पे आप लोग कोई भी ऐड कर सकते हो। सभी यहाँ पे राउंड एज फ्रेम बिल्कुल सही तरीके से वर्क करेगा। तो कुछ इस तरीके से राउंड एज फ्रेम ऐड कर लेना है और यहाँ पे अपने हिसाब से सेट कर लेना है। तो कितना कूल लग रहा है गाइस। अभी हम बात करेंगे iOS फॉन्ट के बारे में, तो वो भी हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो iOS फॉन्ट भी बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो iOS के बोल्ड फॉन्ट अवेलेबल है, यहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहे हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से iOS के सभी फॉन्ट वर्क कर रहे हैं, आप लोग एक बार चेक कर लेना। तो बिल्कुल सही तरीके से iOS फॉन्ट वर्क कर रहे हैं। अभी हम बात करेंगे iOS इमोजी के बारे में, तो वो भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिंपली टैप करेंगे, इमोजी पे जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो iOS इमोजी भी बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहे हैं। सभी इमोजी बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहे हैं iOS के। तो ये भी कितना कूल लग रहा है गाइस। iOS इमोजी बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है, iOS फॉन्ट भी एंड राउंडेड स्टोरी भी। और एप्लीकेशन के अंदर आईफोन की तरफ बोल्ड फॉन्ट भी ऐड हो चुके हैं। सो गाइस ये तो हो गई हमारी स्टोरी की ट्रिक। अभी हम कुछ एडवांस फीचर्स के बारे में बात करेंगे। तो सिंपल यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन पे चले जाना है। सेटिंग के ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे सिंपली टैप कर लेना है। और यहाँ पे ऐप आइकॉन एंड नेम पे टैप करोगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हॉनिस्टा के अलावा जो इंस्टाग्राम का ऑफिशियल लोगो है वो भी यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो किसी को भी पता नहीं चलेगा कि आप लोग इंस्टाग्राम का कोई मोड APK वर्जन यूज़ कर रहे हो। तो आप लोग इंस्टाग्राम का भी लोगो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और एक फीचर्स ऐड कर दिया गया है, आप जब भी रील देखोगे तो यहाँ पे कॉर्नर में एक ऑप्शन शो होगा, उस पर सिंपली आप लोग टैप करोगे तो यहाँ पे नेबडी बाय का भी ऑप्शन यहाँ पे ऐड हो चुका है। मतलब कि मैं यहाँ पे गुजरात से हूँ तो मेरे को गुजरात की ही रील्स आएगी, उससे बाहर की रील्स नहीं आएगी। मतलब आसपास की जो भी रील्स होगी वो मेरे अंदर फर्स्ट शो करेगी। तो जो भी मेरे आसपास के रील्स है वही यहाँ पे शो करेगी। तो ये भी
ऑप्शन ऐड हो चुका है। और बहुत से लोग बोलते हैं वॉइस चेंजर का जो ऑप्शन है वो सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा है, वॉइस के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसका भी सॉल्यूशन मैं लेके आ चुका हूँ। तो सिंपली आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सेटिंग के अंदर चले जाना है, उसके बाद इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन में चले जाना है और जैसे ही सीक्रेट ऑप्शन में जाओगे लास्ट में बग्स फिक्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पे फिक्स डायरेक्ट वॉइस चेंज बग उसको सिंपली इनेबल कर देना है। अब इसके बाद आपको हॉनिस्ट एप्लीकेशन को एक बार रिस्टार्ट कर देना है। उसके बाद आप लोग चेक करना है एक बार आपका वॉइस बिल्कुल सही तरीके से प्ले होगा एंड बिल्कुल सही तरीके से सेंड होगा, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और फिर भी अगर प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और बहुत से लोग बोलते हैं हाई क्वालिटी के अंदर वीडियो अपलोड नहीं हो रहा है या फिर हाई क्वालिटी के अंदर वीडियो शो नहीं हो रहा, तो सिंपली इसके लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। डेवलपर ऑप्शन ऑन कर देना है इंस्टाग्राम सीक्रेट ऑप्शन में जाने के बाद। उसके बाद सिंपली एक एप्लीकेशन को एक बार स्टार्ट कर देना है। उसके बाद सिंपली होम वाले आइकॉन को लॉन्ग प्रेस करके रखना है। यहाँ पे गो टू डेवलपर पेज होगा, उस पर सिंपली टैप करना है, मेटा कंडीशन सेटिंग में चले जाना है और यहाँ पे ऊपर सर्च करना है हाई क्वालिटी सेटिंग्स। तो यहाँ पे 2 ऑप्शन को इनेबल कर देना है। उसके बाद ऊपर क्लियर करके आपको सर्च करना है शेयर इमेज क्वालिटी, तो यहाँ पे भी 2 ऑप्शन होगा, उसको इनेबल कर देना एंड लास्ट में जो 75 लिखा है उसको सिंपली हटा के 100 कर देना है और उसके बाद ओके कर देना है। उसके बाद फिर से ऊपर क्लियर करके आपको सर्च करना है वीडियो क्वालिटी बैंडविड्थ और यहाँ पे आपको 4 ऑप्शन मिल जाएगा, उसको सिंपली इनेबल कर देना है। उसके बाद फिर से ऊपर क्लियर करके आपको सर्च करना है इम्प्रूव फोटो क्वालिटी और यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑप्शन होगा, उसको इनेबल कर देना है। और इसके बाद आप लोग चेक कर सकते हो आपके जो वीडियोस अपलोड एंड फोटोज़ की जो क्वालिटी है वो बिल्कुल हाई हो जाएगी। सो गाइस आज के लिए तो बस इतना ही, लेकिन गाइस जैसे ही न्यू अपडेट आता है, जैसे ही कोई न्यू फीचर आता है तो मैं उसके लिए नेक्स्ट वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा, तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब जरूर करके रखना। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक कर देना और हॉनिस्टा के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना। सो चलिए गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।